तो दोस्तों ये रही हमारी CVZ एक्सट्रीम। जैसा कि आपको हमने सुनाया था स्टार्टिंग में, साउंड हल्का नॉक करता रहा इसका इंजन। तो अपन क्या कर रहे हैं, अपन ने सिर्फ खोलनी है इसका हेड और ब्लॉक, ठीक है ना। क्रैंक में भी इतनी प्ले है नहीं हमारी, नॉर्मली हैगी 5% चलेगी क्रैंक हमारी। इसमें हम डाल देंगे पिस्टन वगैरह और बॉल वगैरह। ये हमारा हेड कैप का सामान खुला हुआ है, वाशर, गियर, यानी कैम। आप कैम चेक कर लो, इसमें आते हैं रोलर वाले बेरिंग आते हैं। उसमें जब भी आप खोलना आपको चेक करना है, इसमें ये प्ले तो नहीं है इसके अंदर, ये हिला रहा है जो हम, ये कई बार आवाज़ करते कट कर आवाज़ करते हैं। ये रही गाइड हमारी, तो ये रहे हेड की बॉल वगैरह, और ये रहा हमारा पिस्टन। ऐसे ये सिंपल अपन डाल देंगे पिस्टन की, फर्स्ट टाइम खुला हुआ है, 25 नंबर बोरिंग हो जाएगा इसमें, ठीक है दोस्तों। ये रही इसकी चैन वगैरह हम डाल देंगे। इसके मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, क्या सामान आता है बन के क्या नहीं आता, ठीक है ना। ये रास्ता चैन।